आजमगढ़ जिले में पिछले एक हफ्ते से लगातार हो रही बारिश से जहां आम जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है, वहीं कच्चे मकानों के गिरने का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है। कितने लोग घर से बेघर हो गए हैं। ताज़ा मामला निजामाबाद तहसील क्षेत्र के मिर्ज़ापुर में देखने को मिला, जहां देवराज यादव का कच्चा मकान बारिश की भेंट चढ़ गई। मकान गिरने से उसका आशियाना छिन गया। परिवार के लोग घर के बाहर सोने को मजबूर हैं। हालांकि इस घटना में किसी के हताहत होने की सूचना नहीं है। पीड़ित देवराज यादव की मां मुराती देवी ने ग्राम प्रधान के साथ ही जिला प्रशासन से आवास की मांग करते हुए न्याय की गुहार लगाई है। पर गिर गैल बा, लड़का बच्चा बाहर सुतल बा, गरीबी बापन बा और वही गरीबी में सहारा हो जाए क्यों वह अपन थुआ वही घर दुआ से आइए देखबे करिए नागपाल उमन देख के अपन कुल बताइए लोग अपन करिए जौन करे खोई।